हेलो दोस्त, फैमिली है ना चैलेंज करती है। जिस चैलेंज में इस ड्राइंग को पूरी तरह से सही ड्राइंग करना होता है। जो भी इस ड्राइंग को सही तरह से ड्राइंग कर देगा उसे चमचमाता हुआ आईफोन दे दिया जाएगा। पूरी फैमिली में से एक एक कर सभी ड्राइंग करने आ जाते हैं। सभी लोग एक एक बार ड्राइंग करते हैं पर कोई भी ड्रॉ नहीं कर पाता है। लास्ट में ये लड़का है ना आईफोन जीता या नहीं जीता ये देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करो। अगर आप अपने पापा से प्यार करते हैं तो कमेंट करो। अगर आप मम्मी पापा से दोनों से ही प्यार करते हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। लास्ट में ये लड़का है ना सही ड्रॉ कर देता है और आईफोन जीत जाता है।